हाल ही में नेशनल लेवल के कबड्डी प्लेयर और गोल्ड मेडलिस्ट ब्रिजेश सोलंकी की मौत रेबीज की वजह से हो गई। रेबीज आमतौर पर जानवरों के सलाइवा में पाए जाने वाले वायरस के कारण होती है। जब कोई संक्रमित जानवर किसी इंसान को काटता है तो उसकी लार के जरिए यह वायरस उस इंसान के शरीर में प्रवेश कर जाता है। ये वायरस धीरे धीरे नर्वस सिस्टम के जरिए दिमाग तक पहुंचता है और दिमाग की कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाने लगता है। इसके कारण व्यक्ति को अजीब अजीब चीजें दिखाई देने लगती हैं। जैसे जैसे बीमारी बढ़ती है, मरीज पानी और हवा से डरने लगता है और आखिर में यह बीमारी व्यक्ति को कोमा में पहुंचा देती है और इसका कोई इलाज न होने की वजह से उसकी मृत्यु निश्चित है।